अधिकतर बाइक या कार 1 लीटर में 30 से 80 किलोमीटर का माइलेज देते हैं, लेकिन हवाई जहाज 1 लीटर में कितना किलोमीटर तय करेगा, जाने के लिए लास्ट तक वीडियो बने रहिए। अरे कहना क्या चाहते हो? लेकिन जितना बड़ा वाहन होता है उसकी ईंधन की खपत भी उतनी ही ज्यादा होती है। अब जैसे बोइंग 747 हवाई जहाज की बात करें तो ये विमान प्रति सेकंड में लगभग 4 लीटर ईंधन खर्च करता है, यानी 1 मिनट की यात्रा के दौरान 240 लीटर ईंधन खर्च कर देता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक बोइंग 747 के जैसे विमान 1 लीटर में कितना चलता है, तो इसका जवाब होगा लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट किया है कि भगवान उसकी मनोकामना जल्द ही पूरी हो जाए। जिन्होंने नहीं किया है जल्दी, मतलब कि 1 लीटर में ये विमान 0.8 किलोमीटर चलता है। यह विमान 12 घंटों के सफर के दौरान 1,72,800 लीटर का ईंधन खर्च करता है। बोइंग विमान में लगभग 500 यात्री सफर कर सकते हैं और इसकी औसत स्पीड 900 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है।